अस्सलाम वालेकुम गाइस, एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ आपके पेश खिदमत। मैं आपको टिनाइटस एक्सरसाइज के बारे में कुछ स्टेप्स बताना चाहूँगा जिसे कर कर आप अपने रिंगिंग में कमी कर सकते हैं। और आपको अगर चक्कर आते हैं तो उसमें आपको 1 वीक के अंदर अंदर सुकून मिल सकता है। इसके 3 स्टेप्स हैं, आप लाज़मी इस वीडियो को देखें और इसमें स्टेप्स मैंने दिए हुए हैं वीडियो के अंदर। फर्स्ट स्टेप हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आपको अपना हेड जो है राइट एंड लेफ़्ट लेवल पर आगे घुमाना है। इसी तरह 15 टाइम्स आपको आप आंखें खुले रखनी है, उसके बाद आपने क्लोज़ कर देनी है। 40 to 50 टाइम्स करना है आपने ये स्टेप। सेकंड स्टेप आपको हेड अप एंड डाउन करना है। 15 टाइम्स तक आपको आइज़ ओपन रखनी है, उसके बाद आपने क्लोज़ कर देनी है। हेड इतना स्ट्रेच हो कि आपको पेन फील हो। उसके बाद आपने ये भी 40 to 50 टाइम्स करना है। इसके बाद थर्ड स्टेप मैं आपको बताना चाहूँगा। इसके अंदर भी आपको अपना हेड राइट हैंड पे लेकर जाना है एंड अप एंड डाउन करना है। 15 टाइम्स में आपको आइज़ क्लोज़ कर देनी है। उसके बाद आपको 40 to 50 मिनट्स तक ये स्टेप करना है। तो तकरीबन आपका ये 40 मिनट्स का ये तीनों स्टेप्स होंगे। इसे कर कर आप जो है टिनाइटस से छुटकारा पा सकते हैं, इतना मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ। और मेडिसिन मैंने आपको बताया हुआ है प्रोपोनल, वो मेडिसिन आप लें, उसके साथ ये एक्सरसाइज करें और प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह।